Hello everyone. In today's class, we are going to learn about the feasibility study. So first of all, let's start with understanding the word feasibility. What do you mean by the word feasibility? Feasibility means the, worth it, whether that thing is viable or that thing is not viable. Viable in the sense, is it possible or it's not possible to attain, right? So anything, something, even if you have some idea, that idea will work for it, or this idea will not be working for you. So that is a kind of feasibility or the viability. So in feasibility study, basically, when we are talking from the project context, in project management context, we are talking about the viability of a project. Viability in the sense, the proposed project which we are planning to take up, whether it would be a feasible project or it won't be a feasible project. In the sense ki usko aap project ko possible hoga complete karna and aapke liye wo worth it hoga usko lekar chalna ya nahi hoga. So that's why this feasibility analysis is done. So to know beforehand whether there exists a sizable market for the proposed product, service, what would be the investment. So that means ki hum advance mein hi एक सर्वे एक एनालिसिस कंडक्ट करते हैं टू नो कि जो हम प्रपोज्ड प्रोजेक्ट या प्रपोज्ड बिजनेस जो भी हम करना चाह रहे हैं वेदर इट वुड बी वायबल और नॉट फ्रॉम आर पॉइंट ऑफ व्यू राइट सो वी टेक इनटू कंसीडरेशन मेनी एंगल्स इन दिस सो फर्स्ट अंडरस्टैंड व्हाट डू यू मीन बाय द फिजिबिलिटी स्टडी इट इज अ स्टडी विच इज यूज टू डिटरमिन द वायबिलिटी ऑफ एन आइडिया सच एज विच एंश्योर्स that a project is legally or technically feasible as well as economically justifiable. See, there are many angles attached to any of the project, be it economic side, be it technical side, be it legal side, be it operational side. So we have to make an assessment from, it is a holistic approach. Holistic in the sense, you have to see from all the sides, all round surveys to be done, whether on every ground, that project is feasible or not, right? So there can be many reasons for this, including requiring too many resources, which not only prevents those resources from performing other tasks, but also may cost more than an organization would earn back by taking on a project that it's not profitable. In the sense, they are trying to say is that some project may not be doable. Doable in the sense, ki wo practically डूएबल प्रोजेक्ट हो ही ना वो आप उसको प्रैक्टिकली उसको कर ही ना पाओ बिकॉज कि उसके अंदर जो रिसोर्सिस है इट रिक्वायर्स वेरी ह्यूज अमाउंट ऑफ रिसोर्सिस और मे बी उसके जो रिटर्न आएंगे अल्टीमेटली दोज वॉन्ट बी इनफ टू कवर द कॉस्ट इन्वॉल्व इन दैट राइट सो देर इज नो पॉइंट इन टेकिंग अप सच प्रोजेक्ट देन आफ्टर दैट दिस इज अ वेल डिजाइन स्टडी विच ऑफर्स द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ द बिजनेस ऑफ द प्रोजेक्ट such as description of the product or service, accounting statements, details of operations and management, marketing research, ये जितने भी angles हैं आपके marketing से related, आपके research and law framework से related, financial point of view से related, tax obligation से, accounting से, इन सब का एक detailed study जब हम design करते हैं, thus this kind of study precedes technical development and project implementation. First, we go for this kind of study. After that, we start developing the technically, we start erecting the plant, and ultimately, the final step would be the commencement of the project. So this is done much beforehand than the technical aspect and the actual implementation of the project, right? So what do we do in this? We have done a feasibility study. We try to prepare a report, right? This is also called as feasibility report and project report, one and the same thing. These two are synonyms. So project report is a document which provides details on the overall picture of the proposed project. Ki ek wo document jo hume detail mein overall business ka ek picture dikhata hai on a broad level. It shows us as a blueprint of the proposed activity. Isko feasibility report bhi bolte hain. Then it is prepared. कि हमारे जो द प्रपोज प्रोजेक्ट विच आर प्लानिंग टू सेटअप और वी आर प्लानिंग टू टेक अप उसके प्रोस्पेक्ट्स क्या है उसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स क्या है हाउ इट वुड बी इन द फ्यूचर राइट
then it is prepared to present in depth techno commercial analysis. So in sab angle se hum usko prepare karte hain. Usme kyon karte hain? See, any financial, any project would be requiring your financial aid. Financial aid from the banks or the financial institutions. So even those financial institutions, they demand for your project report. They say ki hum aapka fund tab karenge, pehle hamare paas ek project report aap ready karke leke aaiye aapki. On that basis, we would check the viability of your project. And if we find it viable enough, then we will be giving you the, assisting you with the funds. So project report is prepared. See, generally it is prepared by the promoter, but sometimes promoter is not capable enough. So what do? They take the help of the experts or the consultants. With their help, they prepare the project report. Uske baad usme ek ki hum ye inputs honge aur ye hamare total outputs honge, right? So that's a kind of complete analysis which is done, and it enables the entrepreneur. Entrepreneur here means anyone who is trying to set up something new, who is trying to set up a new business, the promoter, entrepreneur. That person who takes an initiative, that person is always called as entrepreneur. Kyunki sara risk or creativity or sara initiation wo individually karta hai, so that person we term as entrepreneur. To understand that initial stage mein hi sabse pehle, the first step is done by the entrepreneur is to conduct the feasibility survey, feasibility study, and on that basis prepare a feasibility report or the project report, right? So which all parties are interested in the feasibility report? See, financial institutions, they require it, they ask for it, or the bankers, they are the interested parties. Others are from where those, you know, on these basis they'll be giving you the loans. Uske baad jo expert committees aapki jo hoti hain, consultants jo hote hain, usse alag jo aapke stakeholders hote hain, those beginning promoters, I'm talking about stakeholders, not the afterwards those who will be, you know, subscribing to your shares, not those. Aapke stakeholder in the sense promoters jo starting mein hi, maybe do promoter hain, teen promoters hain, un sab ka isme, those are the parties which are interested. But why this is important? This is important ki isse hame ek to practicality project ki pata lag jati hai ki economically कितना वाइबल हमारा प्रोजेक्ट है, कितना प्रैक्टिकल है, फिनेंशियली क्या स्टेटस रहेगा उसका, टेक्नोलॉजी ग्राउंड पे कहाँ पे स्टैंड कर रहा है, एंड सोशली कितना डिजायरेबल है वो प्रोजेक्ट, राइट? एंड उसके बाद जो एंटरप्रेन्योर है, इफ ही एंटरप्रेन्योर माइट बी कैरिंग आउट दिस प्रोजेक्ट, या तो वो एक्सपेंशन के लिए कैरी आउट कर रहा होगा, और मे बी डाइवर्सिफिकेशन के लिए, और इट माइट बी जस्ट अ वेरी न्यू प्रोजेक्ट फॉर द एंटरप्रेन्योर, दैट डिपेंड्स. तो वो अगर एक्सपेंशन करना चाह रहे हैं तो उसे उसके लिए जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए. इफ ही इज ट्राइंग टू डाइवर्सिफाई इनटू सम अदर प्रोडक्ट और सम अदर मार्केट, तो देन आल्सो ही शुड टेक इट अप और ही शुड नॉट टेक इट अप, राइट? तो दिस इज द वे इट गाइड्स द एंटरप्रेन्योर. इट आल्सो हेल्प्स इन डिटरमिनिंग द प्रॉफिटेबिलिटी एंड इन मिनिमाइजिंग द रिस्क. व्हेन यू डू अ सर्वे, यू नो दैट दीज ऑल प्रॉब्लम्स यू विल बी फेसिंग, दीज ऑल काइंड्स ऑफ द इश्यूज व्हिच विल बी कमिंग अप while implementing the project. And so you can always take a you know, in advance planning you can do to mitigate the risk, right? So profitability determine karne mein isliye it is important and it is helpful. Then if we talk about the scope of a project report, it consists of the economic aspect, technology aspect, financial aspect, production aspect, and the managerial aspect. Almost all these we have seen in different kind of analysis in our previous classes, but still I would like to brush up these heads here. In economic aspect, what do we do? See, in that economic aspect of any project would tell you that what is the market which you are trying to enter into, right? Which you are trying to tap into. कितना बड़ा market है, उसका growth rate क्या है, उसमें आप का कितना शेयर हो सकता है, उसका फ्यूचर में क्या सिस्टम रहेगा, इन केस कॉम्पिटिटर्स आते हैं देन हाउ इट विल इम्पैक्ट योर स्टेटस, आपकी पोजीशन कितनी चेंज हो जाएगी अगर नए नए कॉम्पिटिटर्स एंटर करते हैं तो. देन इफ वी टॉक अबाउट टेक्निकल एस्पेक्ट, टेक्निकल एस्पेक्ट हमें बताएगा कि किस टाइप की टेक्नोलॉजी उसमें यूज होगी. इट विल बी इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी और इट विल बी यू नो इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी.
इम्पोर्टेड होगी तो हमें उनके साथ कोलेबोरेट करना पड़ेगा, या फिर उसको कैसे यहाँ पे इम्पोर्ट किया जाएगा, क्या क्या इक्विपमेंट और मशीनरी उसके लिए यूज होंगे, एंड वेदर द सोर्सेज आर अवेलेबल विद अस और सोर्सेज आर नॉट अवेलेबल विद अस, राइट. देन कम्स योर प्रोडक्शन एस्पेक्ट. प्रोडक्शन एस्पेक्ट टॉक्स अबाउट द डिस्क्रिप्शन ऑफ द प्रोडक्ट. जो आपका डिलीवरेबल निकल के आएगा वो आपका किस टाइप का होगा, आपका प्रोडक्ट डिजाइन क्या होगा, उसकी डिटेल्स क्या होंगी, राइट. सो एंड देन मैनेजरियल एस्पेक्ट टॉक्स अबाउट द क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस ऑफ द प्रमोटर, द वन हु इज ट्राइंग टू टेक अप द प्रोजेक्ट, एंड ऑल्सो द मैनेजमेंट टीम. मैनेजमेंट टीम इन द सेंस कि जो आपके प्रोजेक्ट को मैनेज कर रहे होंगे उनकी उनकी कितनी कैपेबिलिटी है, उनकी क्या कैपेबिलिटी है, उनकी क्या स्किल्स है, उनको कितना एक्सपीरियंस है, राइट. After that, these are the basic things which a project report highlights. First of all, it highlights about the detailed information about land and building required. Land and building required in the sense ki hame kis type ki kahan pe hamari location hogi aur kis type ki building infrastructure hame required hoga apne project ke liye. Then उसमें प्रोडक्शन कितनी होगी, हमारी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी पर एनम कितनी होगी, ईयरली हम कितना प्रोड्यूस कर पाएंगे, कितना मैन्युफैक्चर कर पाएंगे, कौन सा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हम यूज करेंगे, देन मशीनरी एंड इक्विपमेंट जो हम यूज करेंगे वो किस, उनकी कॉस्ट कितनी होगी, किस लेवल के होंगे, क्या उनकी स्पेसिफिकेशन होंगी, हमारा पावर एंड वाटर का क्या यूज होगा, कितना रिक्वायरमेंट हो गया, कौन सा रॉ मटेरियल हम यूज करेंगे, मैन पावर रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी, वेदर इट विल बी अ कैपिटल इंटेंसिव प्रोजेक्ट और इट वुड बी अ लेबर इंटेंसिव प्रोजेक्ट. सो लेबर इंटेंसिव होगा तो आपके पास इतनी मैन पावर अवेलेबल है या नहीं है. डिमांड स्टडी, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ एनी फिजिबिलिटी स्टडी बिकॉज डिमांड प्लेज अ वेरी क्रूशियल रोल इन हेल्पिंग यू इन डिसाइडिंग वेदर दैट प्रोजेक्ट वुड बी वायबल और नॉट. इफ enough demand is not existing in the market, then there is no point of taking up that project, right? Then cost of the project, how much total cost of the project will be there, financial analysis from financial point of view, and economically aapke project ki kya viability hogi. So these are the major highlights which are given in the project report. Now we'll see the contents of the project report. These are the basic contents which are found in all kinds of project report. So this is the and these have been presented in a format. The same format is followed in preparing of a project report. First is general information. General information consists of the details of the industry. Details of the industry, we know ki hum kaun si industry mein enter kar rahe hain, us wo industry abhi introduction stage pe hai ya maturity stage pe pahunchi hui hai. अगर उस इंडस्ट्री में हम एंटर कर रहे हैं तो हमारा ग्रोथ रेट क्या होगा, उसमें क्या क्या रिस्क एंड प्रोस्पेक्ट्स इन्वॉल्व्ड है, ओके. देन इट आल्सो टॉक्स अबाउट द पास्ट एक्सपीरियंस ऑफ प्रमोटर्स. प्रमोटर के पास इस टाइप का बिजनेस या इस टाइप का प्रोजेक्ट को हैंडल करने के लिए कोई एक्सपीरियंस है या नहीं है, और दिस इज द फर्स्ट एंड न्यू प्रोजेक्ट फॉर द प्रमोटर, या उन्होंने पहले इस टाइप के प्रोजेक्ट को किया हुआ है. देन रीजंस फॉर स्टार्टिंग द बिजनेस, की क्या लॉजिक है, why we want to take up this particular project, yahi project hum kyun karna cha rahe hain, uske piche kya logic hai aur kya objectives hai, aur agar manufacturing project hamara hai to uski total demand kya hai, local level pe kitni hai, national level pe kitni hai aur global level pe kitni hai. We need to break up that demand ki hamara abhi itna demand satisfied hai, itna unsatisfied demand hai, so that would give you the scope to enter that market, right? After that we have executive summary. Executive summary talks about the objectives of a company, ki aapke aim aur objectives kya hain aapke business ke, aapke company ke. Uske baad kya kya method hain jinke through, method means kya kya strategies hain jinke through aap wo objectives ko achieve karna cha rahe ho, aur aapke overall business ki ek picture aap dete ho. फिर आप क्या क्या assumptions and risk को count करके चल रहे हैं कि क्या क्या assumptions होंगी, कि ऐसा हो सकता है, ये हो सकता है, इस टाइप का रिस्क हम ऑलरेडी वी आर प्रेडिक्टिंग कि आएगा तो वी कैन ओवरकम इट, राइट. आफ्टर दैट नेक्स्ट इज ऑर्गेनाइजेशन समरी.
organization summary talks about your organization structure. Organization structure means your organization culture. Kis type ka aapka organization hai? Line hai, line and staff hai, functional organization hai. तो क्या है आपका ऑर्गेनाइजेशन का, वो सब डिटेल्स आपको प्रोजेक्ट रिपोर्ट में मेंशन करनी पड़ेगी. देन फॉर्म ऑफ ओनरशिप, वेदर इट इज अ सोल प्रोप्राइटरशिप, इट इज अ पार्टनरशिप फर्म, इट इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, इट इज अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, इट इज अ HUF. सो यू नो ऑल दीज थिंग्स यू हैव टू मेंशन, व्हाट काइंड ऑफ फॉर्म ऑफ बिजनेस इट इज. आफ्टर दैट द बायोडेटा अबाउट प्रोमोटर्स इंक्लूडिंग फिनेंशियल साउंडनेस, टेक्निकल क्वालिफिकेशन, आपके जो भी प्रमोटर्स हैं उनकी सारी पर्सनल डिटेल्स, उनका एज, एक्सपीरियंस, एड्रेस, वो सब हम इसमें ऑर्गेनाइजेशन समरी के अंडर प्रोजेक्ट रिपोर्ट में मेंशन करते हैं. देन कम्स योर प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शन क्या है. प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन मीन्स इट गिव्स अ समरी ऑफ द एक्चुअल थिंग्स विच विल बी हैपनिंग इन योर अंडर योर प्रोजेक्ट, राइट. सो इट इंक्लूड्स लोकेशन ऑफ द प्रोजेक्ट, लोकेशन ऑफ द साइट कि कहाँ पे आपका सेटल्ड होगा, रॉ मटेरियल क्या यूज करेंगे, आपकी टोटल प्रोडक्शन कितनी टारगेट लेके चल रहे हैं, पावर रिक्वायरमेंट, फ्यूल, वाटर, मैन पावर, टेक्नोलॉजी, प्रोडक्शन एंड पोल्यूशन ट्रीटमेंट, कि जो भी आपका वेस्ट या एफ्लुएंस उससे निकलेंगे उसके ट्रीटमेंट के लिए व्हाट आर द सिस्टम्स यू विल बी अडॉप्टिंग एंड डू यू हैव सम प्लान्स टू फॉर दैट डिस्पोजल. Have you thought of something? Otherwise, you need to plan about it. Next comes our marketing plan. Marketing plan, first of all, let's talk about the demand. When we are talking about demand, it takes into consideration ki aapki total demand kya hai. Uske baad aapke kis type ke customers hain. Wo customers ki unki purchasing power kya hai, unka consumption pattern kya hai. उनका एक्सपेक्टेड कंजम्पशन आप क्या इंक्रीज होगा अभी या डिक्रीज होगा, क्या एक्सपेक्ट करके आप चल रहे हैं कि अभी फ्यूचर में जो कंजम्पशन उनका एक्सपेंडिचर है इट इज गोइंग टूवर्ड्स, इट इज असेंडिंग और इट इज डिसेंडिंग, राइट. सो उसके बाद आपकी जो स्ट्रेटेजीज हैं वो क्या स्ट्रेटेजीज होंगी जो आप मार्केट को कैप्चर करने के लिए यूज करेंगे. उसके बाद आपकी इनकेस देर इज अ ह्यूज डिमांड फॉर योर प्रोडक्ट, फॉर योर डिलीवरेबल, then are you in whether you will be in the position or what whether you will be capable enough to give produce that much of the units, aapki capacity, existing capacity jo hai wo us demand ko meet kar payegi ya nahi kar payegi, kitna fully utilize aap aapki capacity ko kar rahe ho, are you running it on the optimum level or you are somewhere down the optimum level. To import ka kya system rahega, uske baad कोई भी प्रोजेक्ट है उसका सप्लाई से रिलेटेड जो भी उनका क्या कंसिडरेशन रहेगा. देन कम्स योर डिस्ट्रीब्यूशन. डिस्ट्रीब्यूशन मीन्स कि आपकी पैकेजिंग कैसे रहेगी, आपके मोड्स ऑफ चैनल क्या रहेंगे, ट्रांसपोर्टेशन क्या रहेगी, उसमें आपके गवर्नमेंट पॉलिसीज का कोई रोल है या नहीं है, राइट. एंड द लास्ट वन इज योर प्राइसेस. प्राइसेस मीन्स आप नेशनल प्राइस क्या कोट करेंगे, इंटरनेशनल प्राइस क्या करेंगे एंड क्या ट्रेंड आ रहे हैं आपके पास से कि प्राइसेस आर इंक्रीजिंग और प्राइसेस आर स्टेबल, वो सब आप कंसिडर करेंगे. आप एट प्रेजेंट करंट में क्या ड्यूटीज एंड टैक्सेस हैं जो प्रिवेल हो रही हैं, जो गवर्नमेंट इम्पोज कर रही है. सो ऑल दीज फैक्टर्स आर टू बी कंसिडर्ड, राइट, अंडर मार्केटिंग प्लान. आफ्टर दैट यू गेट योर कैपिटल स्ट्रक्चर एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट. कैपिटल स्ट्रक्चर एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट मीन्स फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी वी नीड requirement capital, okay, for various activities in our organization or for our project. There are many kinds of activities involved. First is capital cost, working capital cost and operating cost. Now let's see them one by one. Capital cost is that cost which is involved in fixed assets, right. So आपका plant start होने से पहले जितनी भी बीट लाइसेंसिंग फीस, टेक्नोलॉजी में, बिल्डिंग में, प्लांट में, मशीनरी में, जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट होती है दैट इज योर कैपिटल कॉस्ट. इट जनरली टेक्स प्लेस बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट. एक बार आपका प्रोजेक्ट स्टार्ट हो जाता है, इट स्टार्ट्स वर्किंग, देन यू स्टार्ट रिक्वायरिंग वर्किंग कैपिटल. जो कैपिटल कॉस्ट आपकी होती है दोज आर इरिवर्सिबल इन नेचर.
इरिवर्सिबल इन द सेंस कि आपने एक बार उसमें इन्वेस्ट कर दिया, सो इट इज वेरी ह्यूज इन नेचर, वेरी हैवी अमाउंट इज इन्वेस्टेड, सो इट बिकम्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू रिवर्स योर डिसीजन, राइट? सो उसमें नॉट ओनली इन दोज, उससे पहले प्लांट स्टार्ट होने से पहले अगर आपने कोई एक्सपर्ट को बुलाया है, कोई टेक्नीशियन को बुलाया है, कोई इंजीनियर को बुलाया है, उनको भी आप जो पे कर रहे हैं या उनके सपोर्टिंग के लिए जो भी करें, दैट वुड ऑल बी फॉर्मिंग अ पार्ट ऑफ योर कैपिटल कॉस्ट. उसको हम सब को कैपिटल कॉस्ट में ही काउंट करेंगे. देन कम्स योर वर्किंग कैपिटल. वर्किंग कैपिटल मीन्स दैट कैपिटल विच यू रिक्वायर फॉर योर डे टू डे रनिंग. डे टू डे रनिंग मीन्स डेली बेसिस पे आपको जो चाहिएगा, वो वेदर इट इज फॉर द रॉ मटेरियल और इन्वेंट्री, स्टॉक जो आप मेंटेन करते हैं, या फिर जो आपकी सप्लाईज होती है ना असेंबली की, फ्यूल जो यूज हो रहा है मशीनरी में, नट्स जो यूज हो रहे हैं, या फिर पावर जो यूज हो रही है, उस सब के लिए जो भी मिसलेनियस चीजें हैं, उन सब के लिए जो डे टू डे रनिंग के लिए विच यू रिक्वायर, दैट इज योर वर्किंग कैपिटल. देन कम्स योर ऑपरेटिंग कॉस्ट. ऑपरेटिंग कॉस्ट आर दोज रेकरिंग कॉस्ट विच अकर ड्यू टू द प्रोडक्शन और मेंटेनेंस और इन मार्केटिंग. रेकरिंग मीन्स दीज आर रिपीटिटिव इन नेचर, वो आपकी बार बार अकर होती रहती है ना, आपको बार बार पे करनी पड़ती है. जैसे आपकी कोई मेंटेनेंस कॉस्ट है या मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग की है, तो वो हर साल ही आएगी आपके, आपको हर बार ही देनी पड़ेगी. जब भी आपका प्रोजेक्ट डिलीवरेबल देगा, फिनिश गुड्स कोई रेडी हो जाएगा, तो उसके लिए आपको बार बार एडवर्टाइजिंग भी करनी पड़ेगी, उसको प्रमोट भी करना पड़ेगा, तो दैट वुड कीप ऑन रिकरिंग. मेंटेनेंस कोई सब पार्ट है या कुछ उसकी रिपेयरिंग के लिए कुछ चाहिए, वो भी बार बार रेकर होता रहेगा. आपने कोई लोन लिया हुआ है फॉर वर्किंग कैपिटल और व्हाटएवर, उस पे यू हैव टू पे इंटरेस्ट. मे बी यू यू मे बी पेइंग मंथली और क्वार्टरली, हाफ ईयरली, दैट डिपेंड्स कि आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या थी वाइल अवेलिंग द लोन, राइट? सो दीज आर द रिकरिंग कॉस्ट एंड दीज आर कॉल्ड एज द ऑपरेटिंग कॉस्ट, राइट? सो वी नीड टू डिसाइड दैट कि हमें कैपिटल कॉस्ट किस किस के लिए चाहिए होगी और कितनी रिक्वायरमेंट होगी, वर्किंग कैपिटल किस लिए चाहिए होगी एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट किस के लिए चाहिए होगी. देन व्हाट शुड बी योर सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग, कि जब आप सोर्स कहाँ से आप ये सब फाइनेंस कराओगे, कितना प्रमोटर अपनी इक्विटी डालेगा, ओनर्स कैपिटल कितनी होगी, एंड इफ देन कितनी आपकी डेट कैपिटल होगी, क्या आप उसकी रेशियो रखोगे डेट एंड इक्विटी की. उसके बाद अगर पार्टनर्स पार्टनरशिप फर्म है, तो हर पार्टनर अपनी कितनी कैपिटल इन्वेस्ट करेगा एंड कितने का वो लोन लेंगे, डेट कैपिटल लेंगे, कहाँ से लेंगे, किस इंटरेस्ट रेट पे लेंगे. दीज ऑल थिंग्स आर टू बी डिसाइडेड हियर एंड यू नीड टू मेंशन हियर कि आपके सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग क्या रहेंगे. देन कम्स योर मैनेजमेंट प्लान्स. मैनेजमेंट प्लान्स इन द सेंस कि प्रमोटर का जो बिजनेस एक्सपीरियंस है, जो मैनेजमेंट जो आपका डील कर रही होगी प्रोजेक्ट के साथ, लेट्स टॉक अबाउट दैट. दिस एरिया टॉक्स अबाउट द मैनेजमेंट टीम, कि आपका उसमें प्रमोटर भी आ जाता है, आपकी जो मैनेजमेंट टीम है उनकी इंफॉर्मेशन भी आ जाती है, किसको क्या क्या ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी जाएंगी, कौन कैसे हैंडल कर रहा होगा, टोटल मैन पावर रिक्रूटमेंट क्या होगा. उसके बाद जो मैन पावर रिक्वायरमेंट है उसको, व्हाट वुड बी आर एक्विजिशन पॉलिसी फॉर द मैन पावर, कि हम लोग कैसे रिक्रूट करेंगे, कहाँ से एक्वायर करेंगे, क्या हमारा सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, कौन सा प्रोसीजर एडोप्ट किया जाएगा, राइट? सो दिस विल बी कवर्ड अंडर मैनेजमेंट प्लान्स. देन द फाइनेंशियल प्लान. फाइनेंशियल प्लान्स जनरली सी, व्हेन यू प्रिपेयर अ प्रोजेक्ट रिपोर्ट, इवन द बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, दे डिमांड कि आप हमें आपका 3 इयर्स का या 5 इयर्स का प्रोजेक्टेड रिपोर्ट एक देके दीजिए बना के. सो ऑन दैट बेसिस दे सी कि आपका एक प्रोजेक्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, प्रोजेक्टेड इन द सेंस द प्रपोज्ड, कि ऐसा होगा, राइट, इन द कमिंग फ्यूचर, कि आपका प्रोजेक्टेड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कितना आपका क्या स्टेटस रहेगा. एक आपकी प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट भी बनेगी. उसके बाद आपके एस्टिमेटेड सेल्स रेवेन्यू, हमारी इतनी वी आर एक्सपेक्टिंग और वी आर प्रोजेक्टिंग, और ये हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रहेगी. सो दिस वुड बी आर ग्रॉस प्रॉफिट एंड दिस वुड बी आर नेट प्रॉफिट. तो आपकी प्रोजेक्टेड कैश फ्लो स्टेटमेंट, कि आपका कैश का क्या स्टेटस रहेगा. सो दैट डिपेंड्स कि आप 3 इयर्स की बना के दे रहे हो या 5 इयर्स की दे रहे हो, बट जनरली दिस
पीरियड इज केप्ट अराउंड इधर 3 or 5 ओनली, राइट. फिर इनकम स्टेटमेंट आपकी जो होंगी फर्स्ट ईयर में आपका ये, एंड समटाइम्स व्हाट हैपेंस, बैंक्स इवन आस्क फॉर कि आपका जो फर्स्ट ईयर का है उसको आप ब्रेक डाउन करके क्वार्टरली बना के दो कि आपके फर्स्ट क्वार्टर में इनकम स्टेटमेंट क्या रहेगी, सेकंड में क्या रहेगी, थर्ड तक क्या इम्प्रूवमेंट हो जाएगी. एंड व्हाई डू वी रिक्वायर इट, दे जस्ट वांट टू नो कि अगर इस प्रोजेक्ट में इतनी इन्वेस्टमेंट है. सी एनी बिजनेस, बीट एनी बिजनेस, इट डजंट स्टार्ट गिविंग यू प्रॉफिट फ्रॉम द वेरी इंसेप्शन, राइट. उसको टाइम लगता है प्रॉफिट्स तक जाने के लिए. सो फर्स्ट इट विल बी रिकवरिंग द कॉस्ट इन्वॉल्व, दैट इज योर ब्रेक इवन पॉइंट. कहीं पे ब्रेक इवन में पहुंचने का मतलब है वेयर योर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इज इक्वल टू योर सेल्स, राइट. कि आपकी जब कॉस्ट और सेल्स इक्वल हो जाएंगे सो दैट मीन्स इट इज योर ब्रेक इवन पॉइंट. सो एनीथिंग विच यू डू बियॉन्ड द ब्रेक इवन पॉइंट विल रिजल्ट इन टू यू इन टू प्रोफिटेबिलिटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. सो प्रॉफिटेबल होने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा, ब्रेक इवन में पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, एंड उसके बाद क्या उनका प्रोजेक्टेड नेक्स्ट 3-4 इयर्स का रहेगा. देन टेक्निकल एस्पेक्ट वी टॉक्ड अबाउट इट. टेक्निकल एस्पेक्ट टॉक्स अबाउट द टेक्नोलॉजी जो हम यूज करेंगे, इंडिजीनियस करेंगे या इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी यूज करेंगे, प्रोडक्शन पैटर्न क्या रहेगा, कौन सी टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर ली है, उसको हम कोलेबोरेट कर रहे हैं क्या, हमारी मशीनरी की इतनी कैपेसिटी होगी या नहीं होगी कि इट वुड बी एबल टू मीट अप द डिमांड, हमारा जो डिमांड को मीट करने के लिए जो प्रोडक्शन चाहिएगा. देन पोल्यूशन कंट्रोल प्लांट्स इन द सेंस द पोल्यूशन विच इट विल बी क्रिएटिंग, हाउ इट वुड बी डिस्पोज्ड ऑफ, जो दोज एफ्लुएंट्स, दोज वेस्टेजेस विच विल बी कमिंग आउट एज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ योर प्रोडक्शन प्रोसेस, हाउ दोज विल बी डेल्ट विद. Then the stage of project implementation, this phase talks about project implementation talks about the how much time every phase or every activity will be taking to get over, right. ki har activity ko complete hone mein, har task ko complete hone mein almost we make an idea ki is activity mein hame itna time lagega, construction mein itna lagega, फिर प्लांट इरेक्शन में इतना लगेगा, फिर टेक्नोलॉजी की इंस्टॉलेशन में इतना लगेगा. इन सबको वी प्रिपेयर अ टाइम टेबल एंड देन वी गिव द डिटेल्स कि टोटल हमारा प्रोजेक्ट इट्स ड्यूरेशन में इट विल कम ऑन द ऑपरेटिंग स्टेज, कि कमेंस होने में टोटल हमें 1.5 ईयर लगेगा या 1 ईयर लगेगा या 6 months लगेगा. सो इट इज नथिंग बट इट गिव्स अ टाइम टेबल ऑफ ऑल द एक्टिविटीज विच आर इन्वॉल्व कि उसको प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने में कितना टाइम लगेगा. Then social responsibility. See, every project, every business is a part of a society. Thus, it gains the success from the society. So it is on the project to give it back to the society. It becomes a social responsibility of every business to give back something to the society also, right? So B, ki wo society mein how it is going to contribute? Employment generate karega wo project. या फिर वो एक्सपोर्ट्स में कहीं कंट्रीब्यूट करेगा, आपकी पर कैपिटा इनकम को इंक्रीज करेगा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इंक्रीज करेगा लोगों की जो उससे कनेक्टेड होंगे, या फिर कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेगा उस एरिया में जहाँ पे वो प्रोजेक्ट आप सेटअप कर रहे हैं. सो दिस इज द प्रोजेक्ट रिपोर्ट फॉर्मेट, अ स्पेसिमेन हैज बीन गिवन. दिस इज रिलेटेड टू द एनी न्यू प्रोजेक्ट, कोई अगर न्यू बिजनेस फर्स्ट टाइम कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो दिस इज अ फॉर्मेट विच इज टू बी फॉलोड. उसमें आप सबसे पहले बैकग्राउंड ऑफ द बिजनेस विल शो, देन कस्टमर्स प्रोफाइल, देन लॉन्ग एंड शॉर्ट टर्म कॉर्पोरेट ऑब्जेक्टिव मेंशन करते हैं, देन मार्केट एनालिसिस दिखाते हैं, फिर फाइनेंशियल असेसमेंट, देन आफ्टर दैट मार्केट असेसमेंट एंड ऑपरेशनल प्लान, बिजनेस स्ट्रक्चर, स्वॉट एनालिसिस, एंड इन द एंड यू अटैच योर अपेंडिसेस, राइट, जो भी आपकी प्रोजेक्टेड वो स्टेटमेंट्स होती हैं. And this is the format which is to be followed if a project wants to apply for the bank loan. तो उसमें हम एक introductory page रखते हैं, एक summary of the page रखते हैं, details about the promoters, current status of the business. It can be even used for your expanding business, not only for new. ये कोई भी business हो सकता है जब आप bank loan के लिए apply कर रहे हो. Maybe you already have 1 or 2 projects running right now at present.
and after that you want to expand or diversify, or you want to take up third project. For that, if you want to apply for the loan, this is a format or specimen which you should follow. Okay, so on this format you apply for the bank loans. So that's all about our feasibility study and today's class. You are free to ask your queries now.